फुटी कोटी चल रहे? हाँ साहब बैठा ना। लो साहब आपका स्टाफ आ गया। भाई साहब। हाँ क्या हुआ? साहब पैसे 100 रुपए हुए। जानता है साले तू हमको? इस एरिया के सबसे बड़े बदमाश है। इस एरिया में हमसे कोई पैसे मांगने की हिम्मत नहीं करता। 2 मिनट में गायब करा दूंगा इसे। जादूगर है क्या? करा दूंगा इस एरिया से। साहब गलती हो गई, माफ कर दो। भैया पैसे। अबे साले गरीब, तू फिर पैसे मांगना है क्या? अरे भैया मैं आपसे पैसे लेने नहीं, मैं आपको पैसे देने वास्ते आया हूँ। अबे साले तेरी इतनी औकात, तू हमको पैसे देगा? चल हट यहाँ से। ये इतने साफ मौसम में बिजली कहाँ से कड़की? अरे भैया मैं आपको पैसे देने नहीं, मैं आपका पार्सल लौटाने वास्ते आया था। भाई और एक बार बिजली कड़की। भाई मुझे माफ कर दे, आज तेरी ईमानदारी ने मुझे मेरी खुद की नजरों में गिरा दिया। ये ले, ये पैसे